बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए ऐसा कहवा लेकर आई हूँ जिसके पहले इस्तेमाल से ही आपको फ़र्क नज़र आएगा। आपकी खांसी, नज़ला, ज़ुकाम सब ठीक हो जाएगा अल्लाह के फ़ज़ल व करम से। अल्लाह आप सबको सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। इस कहवे को सर्दियों में बनाएं और खांसी के लिए बहुत बेस्ट है। जिनकी खांसी ठीक नहीं होती, सबसे पहले आपने 2 गिलास पानी डालना है। और चूल्हे पर रख दें। उसके बाद इसमें आपने अजवाइन डालनी है। दालचीनी के 2 पीस डाल दें। सब्ज़ इलायची डालनी है। और गुड़ डालना है। ये जो रेमेडी है ना, ये गुड़ से बनती है। इसके लिए आपने ना चीनी इस्तेमाल करनी है ना शहद। इसमें आपने इस कहवे में आपने गुड़ का इस्तेमाल करना है। ये कहवा स्पेशली खांसी के लिए है और जिन बच्चों को ठंड लग जाती है उनके लिए। और इन चीज़ों को पकने दें। इन 4 चीज़ों को आपने अच्छी तरह पका लेना है कि पानी इसका कम हो जाए और चीज़ें अच्छी तरह पक जाएं। दालचीनी, गुड़ वगैरह सही तरह अच्छी तरीके से पक जाएं। अब आपने कहवे को मिक्स करना है और कप में डाल लेना है। बहुत ज़बरदस्त कहवा है। इसको आप ट्राई करें तो इंशाल्लाह पूरी सर्दियाँ आप इसको बनाएंगी और इस्तेमाल करेंगी। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।